हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। वेलकम टू माय चैनल फिल्मी पॉपकॉर्नर। बॉलीवुड के एक्ट्रेस परिणीति चोपड़ा एक्ट किया हुआ द गर्ल ऑन द ट्रेन। द गर्ल ऑन द ट्रेन ये फिल्म का टीजर रिलीज हुआ है। उस टीजर के ऊपर मैं आपको आज रिएक्शन देने जा रहा हूँ। उससे पहले आपको मैं ये फिल्म के बारे में थोड़ा अपडेट देने जा रहा हूँ। इससे पहले द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म को हॉलीवुड में भी बनाया गया था। इसके डायरेक्टर है टेड टाइलर। यही फिल्म अभी हिंदी में रिलीज होने जा रहा है। इसके डायरेक्टर है रिबू दास गुप्ता, जो बॉलीवुड के अच्छे डायरेक्टर हैं। द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म की लीडिंग एक्ट्रेस है परिणीति चोपड़ा, जो मीरा देवी के नाम से एक्ट किए हैं। ये फिल्म मिस्ट्री, थ्रिलिंग, ड्रामा से भरा हुआ है। द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म की स्टोरी पॉल हॉकिंस जी ने लिखा है, जो हॉलीवुड के बेस्ट राइटर हैं, जो ट्रू इंसिडेंट के ऊपर स्टोरीज लिखते हैं। द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी है रिलायंस एंटरटेनमेंट। द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म के कास्ट के बारे में मैं आपको थोड़ा बताने जा रहा हूँ। परिणीति चोपड़ा, अविनाश तिवारी, इशिता दत्त, अदिति रॉय, जैक्वेलिन फर्नांडिस और कीर्ति। द गर्ल ऑन द ट्रेन फिल्म के टीजर के ऊपर रिएक्शन देने जा रहा हूँ। चलो वीडियो शुरू करते हैं बिना देरी के। लेट्स गो गाइस। गाइस, टीजर थोड़ा छोटा था, लेकिन मुझे थोड़ा अच्छा लगा। जो लास्ट सीन में वो उड़ जाती है, अरे सुपर भाई सुपर, इज अ शॉकिंग ब्रो। आपको कैसा लगा बोलो कमेंट बॉक्स में कमेंट में। चलो गाइस, अभी जाने का वक्त आ गया। फिर से मुलाकात होगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।